आज हम लोग आए हैं सोने की चिड़िया ढूंढने। यहाँ जंगल में सोने की चिड़िया, ये लोग सब लोग सोने की चिड़िया ढूंढ रहे हैं जो सोने का अंडा देती है। ये देख लो भैया, सोने की चिड़िया ढूंढ रहे। इतनी धूप और धूप में भी सोने की चिड़िया खोज रहे हैं। एक अंडा देगी तो ये करोड़पति बनेंगे।